जय श्री राम, जय बाबा साहब। मेरा नाम विक्रम कुमार बागड़े है। मैं अनुसूचित वर्ग से आता हूं। फरवरी 2020 को सुप्रीम कोर्ट में मैंने एक पत्र परिषद द्वारा एक याचिका दायर की थी। सुप्रीम कोर्ट को एक चिट्ठी लिखी थी जिसमें यह कहा गया था कि आरक्षण में क्रीमी लेयर की व्यवस्था लागू कर दी जाए। जो 90% तबका आज भी आरक्षण के फायदों से वंचित है उसको आरक्षण के फायदे मिले, न कि रसूखदार लोग पीढ़ी दर पीढ़ी जो इसका फायदा ले रहे हैं उनको ये मिले। मेरी याचिका के बाद अप्रैल में सुप्रीम कोर्ट ने अपनी तरफ से भी ये ऑफिशियल कमिटमेंट की थी कि रसूखदार लोगों का आरक्षण खत्म होना चाहिए, और इससे पहले भी बहुत बार इस तरीके की बातें की गई। जब सुप्रीम कोर्ट को यह पता है, हम 90% दलितों को यह पता है, तो समस्या कहां है? आरक्षण में क्यों क्रीमी लेयर की व्यवस्था नहीं हो रही? जब से मैंने ये याचिका लगाई है, मैं एक गरीब तबके का व्यक्ति हूं। न जाने कितने दलित संगठन और कितने दलित व्यक्ति, दलित नेता मेरे दुश्मन बन गए। सोशल मीडिया पे मुझे बीच सड़क पे काटने की बात हो रही है। आखिर क्या गुनाह है? आरक्षण के नाम पे, जातिवाद के नाम पे इस देश में दलितों का धर्मांतरण हो रहा है, उसके खिलाफ बोलना गुनाह है। आज एक दूसरे का समाज नफरती बना हुआ है, वो बोलना गुनाह है। हमारे बाप दादाओं ने हमें श्री राम का उद्घोष करके बड़ा किया है। आज हम राम को गाली देते उन हरामियों के कहने पे, उन दलालों के कहने पे, जो अरब देशों से पैसा ले रहे हैं, जो इस देश में नेताओं से पैसा ले रहे हैं, दलाली खा रहे हैं। अगर वाकई में समाज का हित करना है तो 90% समाज में आपको शिक्षा लेके जाना पड़ेगी। मैं आज एक चपरासी का बेटा हूं, लेकिन फिर भी 1000 बच्चों, आदिवासी बच्चों, दलित बच्चों की शिक्षा की जिम्मेदारी उठा चुका हूं। शिक्षा फ्री है, छात्रावास, सब कुछ है। क्या जरूरत है सिर्फ शिक्षा के लिए प्रेरणा देने की, उनके लिए कुछ व्यवस्था करने की? क्या हम इतना भी नहीं कर सकते? कितने दलित संगठन कर रहे हैं इस देश के शिक्षा पे काम? सारे काम आरक्षण पे हो रहे हैं, सारे काम जातिवाद पे हो रहे हैं। ब्राह्मण से दुश्मनी करो, उससे दुश्मनी करो, राम से दुश्मनी करो। अब नहीं होगा ऐसा। मैं माननीय प्रधानमंत्री महोदय, इस देश की सर्वोच्च न्यायालय से यह विनती करना चाहता हूं कि जल्द से जल्द इस देश के अंदर आरक्षण में क्रीमी लेयर की व्यवस्था लागू कीजिए। मेरी खबर ना कोई मीडिया दिखा रहा है, ना कोई नेता इसको आगे बढ़ा रहा है, वो उनका स्वार्थ है। लेकिन मैं निस्वार्थ भाव से सेवा कर रहा हूं। सारे लोगों से मैं विनती करता हूं, इस वीडियो को वायरल कर जितना हो उतना। जय श्री राम।